तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका विजय मेडिकल्स में। आज मैं आपको अजित्रा लिक्विड 100 mg सस्पेंशन बताने वाला हूं। देख सकते हो 15 ml का रेडी टू यूज़ आने वाला है। देख सकते हो अलेम्बिक इथिकल कंपनी का 10 साल तक के बच्चों के लिए बहुत ही शानदार रिजल्ट वाला प्रोडक्ट है, जो कि गले की खराश, खांसी, टॉन्सन वगैरह में बहुत ही शानदार रिजल्ट मिल जाएगा। देख सकते हो इस तरह से अलेम्बिक का ये फार्मास्यूटिकल्स, जो कि इलिका नामची सिक्किम के अंदर मैन्युफैक्चरिंग होती है इसकी। देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि हम ऐसी कोई भी नई वीडियो डालें तो सबसे पहले देखने का मौका आपको मिले। 50 रुपये की MRP है। देख सकते हो, आपको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में अवेलेबल हो जाएगी। शॉप का एड्रेस हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप वहाँ से देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। बाकी की पूरी डिटेल आप हमसे मेल करके या इंस्टाग्राम की डिटेल डालिए, वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं।